आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे घर पर खांसी का देसी सिरप कैसे तैयार करते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं घर पर देसी खांसी का सिरप। तो हमें सबसे पहले और इसके लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहले अदरक और दूसरा शहद। इन दो चीज़ों से खांसी का देसी सिरप हम तैयार कर लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कैसे होगा ये तैयार। सबसे पहले ये अदरक को हमें छोटे छोटे दो टुकड़े काट लेना है और इसे इस तरह से ऊपर का छिलका साफ कर लेना है। ठीक है, ये देखिए हमने अदरक को अच्छी तरह से छीलकर साफ कर लिया है और इसको धो लिया है। और इसके छिलके हैं ये हम फेंक देते हैं, छिलकों को इनकी ज़रूरत नहीं है हमें। ये साफ अदरक छिली हुई हमें चाहिए। और अब इसे हम हमाम दस्ते में कूट लेंगे और कूटना हमें इस तरह से है। इसे हमें अदरक को खूब बारीक करना है। बारीक हमें इसलिए करना है क्योंकि हमें इसका जूस निकालना है। अदरक का हमें जूस निकालना है। तो ये बारीक हो चुकी है। अब हम इसे छलनी की मदद से इसका जूस निकाल लेते हैं। जूस कैसे निकालना है अभी हम आपको दिखाते हैं। ये कुटा हुआ अदरक हम छलनी में डाल देते हैं इस तरह से। इस तरह से छलनी में डालने के बाद हम दिखाते हैं आपको कैसे जूस निकालना है इसका। कोई मुश्किल काम नहीं है, बड़ी ही आसानी से इसका जूस निकल जाता है। अब हम इसको दबाएंगे अदरक को इकट्ठा करके, देखिए कैसे जूस निकलेगा। ये बड़ी आसानी से जूस निकल जाता है इस तरह से। आप चाहें तो अगर आपके पास हमाम दस्ता ना हो कूटने के लिए तो हमाम दस्ता अगर आपके पास ना हो तो मिक्सी की मदद से आप उसमें पीस के और छलनी से छान सकते हैं, मगर उसमें पानी नहीं मिलना है बिल्कुल। और ये देखिए कैसे जूस निकलता है इसका। इसको हम निकाल लेते हैं सारा जूस दबा दबा के। देखिए अदरक का सारा जूस निकल चुका है। अब देखिए ये जितना जूस है अदरक का इतना ही हमें शहद मिलाना है। अब ये लगभग 2 चम्मच अदरक का जूस है, इतना ही हमें शहद मिलाना है। 2 चम्मच शहद, 1 चम्मच और ये दूसरा चम्मच। अब हम आपको बताएंगे ये कैसे अदरक का खांसी का सिरप बनेगा। तो चलिए हम इसको पकाएंगे। पकाने के बाद इसे तैयार करते हैं खांसी का सिरप। हमें गैस चालू करनी है। ये हमने गैस चालू कर दी है। इसे लो फ्लेम पे रखना है गैस को, और हल्की और लो फ्लेम पे रखने के बाद इसको हमें पकाना है और इसको चलाते रहना है। पकाना हमें तब तक है जब तक इसमें उबाल सा ना आ जाए। ये शहद और अदरक का जूस मिक्स हो जाएगा। जितनी देर पकेगा उतनी देर ये आपको पतला पतला मालूम देगा। दोनों चीज़ें मिक्स हो जाएंगी अच्छी तरह से। और इसे आपको जब तक पकाना है तब तक इसमें उबाल ना आ जाए, पूरे प्याली में झाग ना बन जाए।
तो देखिए उबाल आने लगा है और ये झाग से बनना है, आप देख रहे हैं। इसी तरह से इसमें झाग बनना चाहिए, तब मतलब इसको आप उतार लें। और ज़्यादा नहीं पकाना है, कहीं बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाए, ऐसा नहीं करना है। ये प्याली में एकदम झाग बनने लगे, ये देखिए। ये आपका खांसी का सिरप अब तैयार है। अब हम गैस से इसको उतार लेते हैं। ये देखिए खांसी का सिरप बनकर तैयार है। जब ये हल्का गुनगुना रह जाए तब आप इसको लें, तो इससे खांसी बहुत जल्द ठीक होगी और बहुत जल्द फ़ायदा करता है ये खांसी का सिरप। आप इसको दिन में 3-4 बार लें, लेकिन ये याद रखें, खाना खाने और पानी पीने के बाद आप ये ले सकते हैं। और इसको लेने के बाद आपको ना पानी पीना है ना खाना खाना है। इससे पहले आप कुछ भी खा पी सकते हैं, मगर इसको लेने के बाद, इस सिरप को लेने के 1 घंटे तक आपको कुछ नहीं लेना है। इससे जो है ना खांसी जल्दी आपकी ठीक होगी और ये बहुत जल्द असर करता है इस तरह से। आप चाहें तो इस सिरप को 1 हफ्ते के लिए इकट्ठा बनाकर भी रख सकते हैं। और आपको ये ठंडा नहीं लेना है। आप जब भी मतलब 1 हफ्ते के लिए अगर बनाकर रख रहे हैं, तब इसे गुनगुना करके ही खाएं, तो ये खांसी के लिए बहुत जल्द रिलीफ करेगा। और एक बात मैं आपको और ज़रूरी बात बता दूं, खांसी चाहे बलगमी हो या सूखी खांसी हो, दोनों ही खांसी में बहुत ही फ़ायदेमंद है। किसी तरह की भी खांसी हो, उसके लिए ये खांसी का सिरप जो बनाया गया है अदरक और शहद मिलाकर, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। और खांसी के साथ साथ ये बॉडी को भी एनर्जी देता है। इस नुस्खे का किसी तरह का भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा करेगा, किसी तरह का भी कोई नुकसान नहीं करेगा। ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है, बच्चा हो या बड़ा हो या बुज़ुर्ग इंसान हो, सबको खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है ये। आप ज़रूर इस्तेमाल करें, आप ज़रूर एक बार बनाकर देखें। ये बाहर के जो अंग्रेज़ी सिरप आप लेते हैं, उससे साइड इफ़ेक्ट होते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये खांसी बहुत जल्द ठीक करता है। जब भी आप लेंगे फ़ौरन खांसी में रिलीफ मिलेगा। अगर छोटे बच्चे को खांसी है, तो उस बच्चे को उंगली से इसको चटा दें इस सिरप को। और अगर बड़ा इंसान है तो वो 1 चम्मच ले सकता है। और ये खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है, आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही नए नए नुस्खे जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो में नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए अल्लाह।